إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي محترم سامعین قابل قدر بزرگوں اور دوستوں تمام طرح کی تعریف و توصیف حمد و ثنا کبریائی اور عظمت اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں اپنی عبادت و بندگی کے لیے اس دنیا کے اندر پیدا فرمایا اور ہمیں ہدایت اور رہبری اور رہنمائی سے سرفراز کیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہماری اور آپ کی رہبری اور رہنمائی کے لیے اس دنیا کے اندر بہت سے نبیوں اور رسولوں کو بھیجا، درود و سلام نازل ہو نبی اور رسولوں پر، خصوصاً اللہ کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جن کے ذریعے ہمیں ایمان جیسی نعمت نصیب ہوئی۔ محترم سامعین، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل و کرم اور احسان ہے ہمارے اوپر کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم اور آپ کو رمضان المبارک جیسا بابرکت مہینہ عطا فرمایا، جس کی رحمتوں سے، جس کی برکتوں سے فیضیاب ہو کر ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی قربت اختیار کر سکتے ہیں، اللہ کے قریبی بندے بن سکتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضامندی اور خوشنودی حاصل کر سکتے ہیں۔ اس ماہ مبارک میں عبادت و بندگی کر کے اپنے گناہوں کی بخشش کروا سکتے ہیں۔ یہ رمضان المبارک کا مہینہ یہ نیکیوں کا موسم بہار ہے، اس میں انسان بہت ساری نیکیاں کرتا ہے، بہت سارے نیک کام کرتا ہے، اپنے کھاتے میں اجر ثواب اکٹھا کر لیتا ہے۔ میرے محترم بھائیو، ہر مہینے کے 30 دن ہوا کرتے ہیں، یعنی ہر مہینے میں 3 عشرے ہوا کرتے ہیں۔ عشرہ کہتے ہیں 10 دنوں کا، 10 دن کو عشرہ کہا جاتا ہے۔ رمضان المبارک میں بھی 3 عشرے ہوا کرتے ہیں، یعنی پہلا 10 دن، دوسرا اس کے بعد پھر 10 دن، اور پھر اس مہینے کا آخری 10 دن، پہلا عشرہ، دوسرا عشرہ اور تیسرا عشرہ۔ یہ رمضان المبارک کا آخری عشرہ چل رہا ہے، یہ تیسرا عشرہ چل رہا ہے۔ میرے محترم بھائیو، آج ہمارے معاشرے اور سماج میں کیا غلط فہمی پائی جاتی ہے، کیا رواج پایا جاتا ہے کہ جب یہ آخری عشرہ آتا ہے تو بہت سے لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت و بندگی میں سستی اور کاہلی سے کام لینے لگتے ہیں۔ جب آخری عشرہ آتا ہے تو لوگ تراویح کی نماز چھوڑ چکے ہوتے ہیں، جب آخری عشرہ آتا ہے تو لوگ 5 وقت کی نمازوں کی پابندی میں بھی سستی اور کاہلی سے کام لیتے ہیں، جب آخری عشرہ آتا ہے تو لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھروں، مسجدوں سے دور ہو جایا کرتے ہیں، جب آخری عشرہ آتا ہے تو لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب قرآن مجید سے دور ہو جایا کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب قرآن مجید کی تلاوت سے دور ہو جاتے ہیں، سستی اور کاہلی سے کام لینے لگتے ہیں۔ اور بھیڑ کہاں لگتی ہے؟ لوگ دلچسپی کس چیز میں لیتے ہیں؟ دلچسپی لوگ بازاروں میں لیتے ہیں۔ بھیڑ کہاں لگتی ہے؟ بھیڑ ہوٹلوں پر، چوراہوں پر، گلیوں اور سڑکوں پر بھیڑ لگتی ہے۔ لوگ ٹائم پاس کرتے ہیں،
और ये समझते हैं कि आखिरी अशरे में यूं ही टाइम पास किया जाता है, खासतौर से शब कद्र की रातों में। शब कद्र में लोग निकल जाते हैं 2 बजे 3 बजे। नौजवान तबका या बच्चों का तबका ये क्या करता है कि रातों रात यूं ही होटलों पर चौराहों पर अपने टाइम को पास करते हैं, गलियों और चौराहों पर हुल्लड़बाजी करते हैं, शोर शराबा करते हैं, शोर हंगामा करते हैं। मेरे मुहतरम भाइयों, ये रमजान मुबारक का महीना आया था कि हम और आप अपने गुनाहों की बख्शिश करवा लें, अपने गुनाहों को मिटा लें, लेकिन हम और आपने रमजान मुबारक के महीने के अवकात कहाँ गुजारे? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अस्सलावातुल खम्स वल जुमअतु इलल जुमअति व रमजानु इला रमजान मुकफ्फिरातुम मा बैनहुन्ना इज़स्तुनिबल कबाइर, कि 5 वक्त की नमाजें, इसी तरह एक जुमा दूसरे जुमा के दरमियान और एक रमजान दूसरे रमजान के दरमियान के गुनाहों का कफारा है। अगर इंसान 5 वक्त की नमाजों की पाबंदी करता है तो 5 वक्त की नमाजों के दरमियान जो छोटी छोटी गलतियां उससे होती हैं, सगीरा गुनाह होते हैं, तो अल्लाह तबारक व ताला नमाज की पाबंदी करने की वजह से अपने बंदे के सगीरा गुनाहों को मिटा देता है। जुमा की पाबंदी करने की वजह से 2 जुमा के दरमियान के छोटे छोटे सगीरा गुनाहों को अल्लाह तबारक व ताला खत्म कर देता है, मिटा देता है। रमजान के रोजों की पाबंदी करने की वजह से 1 रमजान से दूसरे रमजान के सगीरा गुनाहों छोटे छोटे गुनाहों को अल्लाह तबारक व ताला खत्म कर देता है, मिटा देता है। ये रमजान मुबारक का महीना आया है कि हम अल्लाह तबारक व ताला की इबादत व बंदगी करके अपने गुनाहों की बख्शिश करवा लें, और ये आखिरी अशरा आया है ताकि हम अमराब अल्लाह तबारक व ताला की खुसूसी इबादत करके अल्लाह तबारक व ताला की कुर्बत इख्तियार करें। मेरे मुहतरम भाइयों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल क्या होता था आखिरी अशरे में? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत क्या है आखिरी अशरे में? हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा रिवायत करती हैं, सही बुखारी और सही मुस्लिम की रिवायत है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजे मुतहरा उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा रिवायत करती हैं, कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा दखल अल अशरु शद्दा मिज़रहु व अहया लैलहु व अयक़ज़ा अहलहु, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी अशरा आते ही ये मामूल हुआ करता था, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये तरीक़ेकार हुआ करता था कि जब आखिरी अशरा आता था तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने इज़ार को बांध लेते थे, अपनी कमर कस लेते थे, यानी अल्लाह तबारक व तआला की इबादत बंदगी के लिए अपने आप को बिल्कुल तैयार कर लेते थे, दुनियावी मशागिल से घरेलू कामों से अपने आप को किसी तरीके से फारिग कर लेते थे ताकि इस आखिरी अशरे में अल्लाह तबारक व ताला की खुसूसी इबादत कर सकें, अल्लाह तबारक व ताला के जिक्र और अज़कार कर सकें, कुरान मजीद की तिलावत कर सकें, क़यामुल लैल का खुसूसी एहतमाम कर सकें। तो ये आखिरी अशरे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मामूल हुआ करता था कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी अशरा आते ही अपने आप को अल्लाह की इबादत और बंदगी के लिए तैयार कर लेते थे, दुनियावी कामों से अपने आप को बिल्कुल फारिग कर लेते थे। हमें भी चाहिए कि जब ये आखिरी अशरा आए तो हम अपने आप को अल्लाह की इबादत और बंदगी के लिए तैयार कर लें, अपने घरेलू कामों से और दुनियावी कामों से फारिग हो जाएं, इन तमाम कामों को आखिरी अशरा आते ही खत्म कर लें, उसको निमटा लें। मेरे मुहतरम भाइयों, आज जब आखिरी अशरा आता है तो हमारे मुआशरे में ये देखा जाता है कि मुसलमान अल्लाह के घरों को छोड़कर बाजारों में भीड़ लगाते हैं, लोग ईद की तैयारियों में इस कदर मगन हो जाते हैं, इस कदर बिजी हो जाते हैं, इस कदर मशहूर हो जाते हैं कि इस आखिरी अशरे की बरकतों से रहमतों से फैजियाब नहीं हो पाते। लोग तरावीह की नमाजें छोड़कर, तिलावत कुरान छोड़कर, 5 वक्त की नमाजें छोड़कर ईद की तैयारियों में मगन हो जाते हैं। ये रमजान मुबारक का महीना खुसूसन आखिरी अशरा इसलिए आया था ताकि आप आखिरत की तैयारी कर लें, अपने आखिरत का सामान बना लें, अपने गुनाहों की बख्शिश करवा लें, अपने खाते में अजर सवाब इकट्ठा कर लें, जो अजर सवाब आपको आखिरत में काम आए। लोग आखिरत की तैयारी छोड़कर आज ईद की तैयारियों में बिजी हो जाते हैं। आप ईद की तैयारियां करें, लेकिन जायज तरीके से, मुनासिब तरीके से, शरीयत के दायरे में रहकर। ऐसा नहीं कि आप ईद की तैयारियों में इस कदर मगन हो जाएं कि 5 वक्त की नमाजों का एहतमाम ना रहे, कुरान मजीद की तिलावत का एहतमाम छूट जाए, तरावीह की नमाज छूट जाए।
तो जब ये आखिरी अशरा आता था तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी कमर कस लेते थे अल्लाह तबारक व तआला की इबादत और बंदगी के लिए। तो हमें भी चाहिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस सुन्नत को ताज़ा रखें, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस सुन्नत का एहतमाम करें, आखिरी अशरे में अल्लाह तबारक व तआला की इबादत और बंदगी का ज़्यादा से ज़्यादा एहतमाम करें। दूसरा काम क्या होता था अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, अहया लैलहू। जब ये आखिरी अशरा आता था, आखिरी 10 दिन आते थे, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन रातों को जिंदा करते थे। जिंदा करने का मतलब यह है कि इन रातों को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जागते थे। इन रातों में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ियामुल लैल का खुसूसी एहतमाम करते थे, तिलावत कुरान का, जिक्र अज़कार का, अल्लाह तबारक व तआला की इबादत और बंदगी का खुसूसी एहतमाम करते थे। इन रातों में, इन रातों में नहीं सोते थे, अल्लाह की बंदगी में इन रातों को गुजारते थे। आज हमें भी चाहिए कि जब ये आखिरी अशरा आए तो हम खुद भी जागे, अपने घर वालों को भी जगाएं। तीसरा काम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये होता था, वह अयकज़ा अहलहू, अपने घर वालों को भी जगाते थे। आज बहुत से मुसलमान ये समझते हैं कि मैं अल्लाह की इबादत और बंदगी कर लिया, ये हमारे लिए काफ़ी है। मेरे मुहतरम भाइयों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत देखिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी इन रातों को जागते थे और अपने घर वालों को भी जगाते थे। मालूम यह हुआ कि जहां हम अल्लाह तबारक व तआला की इबादत और बंदगी करें, खुसूसन इन आखिरी अशरे में, इन आखिरी 10 दिनों में जब हम जागे रातों को, तो अपने घर वालों को भी जगाएं। ये तरबियत का एक अहम पहलू है कि घर के जो जिम्मेदारान हैं, जो गार्जियन हैं, जिनको कवाम हासिल, जो कवाम है अपने घरों के, जो अपने घरों के निगरा हैं, वो खुद भी रातों को जागें और अपने घर वालों को भी जगाएं, खुद भी अल्लाह तबारक व तआला की इबादत और बंदगी में ये रातें गुजारें और अपने घर वालों को भी इस बात का एहतमाम करवाएं। आज बहुत से माँ बाप शबे कद्र में जागते हैं, कद्र वाली रातों को जागते हैं और अपने बच्चों को यूं ही खुला हुआ छोड़ देते हैं। वो बच्चे जाकर गलियों में, चौराहों पर शोर मचाते हैं, हंगामे करते हैं, दो दो बजे, तीन तीन बजे, चार चार बजे रात। मेरे मुहतरम भाइयों, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की इक्तदा करते हुए हम और आप खुद भी जागें और अपने घर वालों को भी जगाएं, अपने बच्चों का खुसूसी एहतमाम करें, खुसूसी ध्यान रखें कि हमारे बच्चे क्या कर रहे हैं इन रातों में, हमारे बच्चे कहाँ जा रहे हैं, क्या कर रहे हैं। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस से ये मालूम हुआ कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मामूल हुआ करता था कि जब आखिरी अशरा आता था तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की इबादत और बंदगी के लिए अपनी आँख को बिल्कुल तैयार कर लेते थे और रातों को जागते थे और अपने घर वालों को भी जगाते थे। मेरे मुहतरम भाइयों, इस आखिरी अशरे की एक अहम इबादत शबे कद्र है, शबे कद्र को पाना है। शबे कद्र कहते हैं लैलतुल कद्र को। लैलतुल कद्र की अहमियत और फजीलत यह है कि लैलतुल कद्र वाली रात अगर किसी को मिल गई तो समझो एक महीने से अफजल वाली रात उसको मिल गई। जैसा कि अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद के अंदर इरशाद फरमाता है, इन्ना अनज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ शहर, कि बेशक हमने इसको यानी कुरान मजीद को लैलतुल क़द्र में नाजिल किया और आपको क्या मालूम कि लैलतुल क़द्र क्या चीज है। लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ शहर, लैलतुल क़द्र, क़द्र वाली रात ये हजार महीने से अफजल और बेहतर है। अगर कोई इंसान लैलतुल क़द्र को पा गया, लैलतुल क़द्र में अल्लाह तबारक व तआला की इबादत और बंदगी की, समझो वो हजार महीने से अफजल वाले दिनों में इबादत करते रहा, हजार महीने से ज्यादा दिनों में अल्लाह की इबादत और बंदगी करता रहा। लैलतुल क़द्र पाने का मतलब ये है कि गोया वो हजार महीने अल्लाह की इबादत और बंदगी में गुजारा। मेरे मुहतरम भाइयों, तो हमें चाहिए कि शबे कद्र का एहतमाम करें, शबे कद्र खुसूसन इस आखिरी अशरे की ताक रातों में तलाश करें। जैसा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही हदीस है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, तहर्रौ लैलतुल क़द्र फिल वित्र मिन अल अशर अल अवाखिर मिन रमज़ान, कि तुम लोग लैलतुल क़द्र को तलाश करने पाने की कोशिश करो इस आखिरी अशरे की ताक रातों में, इन आखिरी 10 दिनों की ताक रातों में शबे कद्र, लैलतुल क़द्र को पाने की कोशिश करो।
तो हमें चाहिए कि जब लैलतुल कद्र ये इन आखिरी दस दिनों में, इस आखिरी अशरे में जब ताक रात आए, तो उन ताक रातों में हम और आप जागें, अल्लाह की इबादत बंदगी में उन रातों को गुजारें, उन रातों को जिंदा करें तिलावत कुरान से, अल्लाह की इबादत बंदगी से, क़ियामुल लैल से, अल्लाह के जिक्र अज़कार से उन रातों को जिंदा करें, उन रातों को जागें, उन रातों को उन इबादतों से मामूर करें। मेरे मोहतरम भाइयों, इस आखिरी अशरे की एक अहम इबादत एतिकाब भी है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये सुन्नत थी कि वफात तक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी अशरे में एतिकाफ किया करते थे, और जिस साल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हुई उस साल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 20 दिनों का एतिकाफ किया। मालूम यह हुआ कि आखिरी अशरे की एक अहम इबादत एतिकाफ भी है। एतिकाफ कहते हैं ठहरने को, लुगवी माना है एतिकाफ का मतलब ठहरना, किसी चीज को लाजिम पकड़ना, और शरई इस्तिलाह में कहते हैं कि मखसूस सिफात के साथ मखसूस वक्त में अल्लाह तबारक व ताला की इबादत व बंदगी के लिए अल्लाह के घर मस्जिद में ठहरने का नाम एतिकाफ है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एतिकाफ किया करते थे। उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा कहते हैं कि कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यअतकिफु अल अशर अल अवाखिर मिन रमजान हत्ता तवफ्फाहु अल्लाह सुम्मा अतकफ अज़वाजुहु मिन बादिही, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन आखिरी 10 दिनों में एतिकाफ किया करते थे, और यहाँ तक कि अल्लाह तबारक व ताला ने आपको वफात दी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद आपकी अज़वाजे मुतहरात ने भी एतिकाफ किया। मालूम यह हुआ कि जहाँ मर्दों के लिए एतिकाफ सुन्नत है, वहीं औरतों के लिए भी जो है सुन्नत है कि औरतें भी एतिकाफ कर सकती हैं, लेकिन एतिकाफ की जगह क्या है? मस्जिद है। अगर मस्जिद में औरतों के खुसूसी पर्दे का एहतमाम है और औरतों के लिए खास जगह मुतय्यन है, तो ऐसी जगहों पर, ऐसी मस्जिदों में औरतें भी एतिकाफ कर सकती हैं। और मालूम यह हुआ कि एतिकाफ अगर करना है तो मस्जिद ही में करना है, चाहे मर्द के लिए हो चाहे औरत के लिए, मस्जिद के अलावा दूसरी जगहों पर एतिकाफ नहीं है। तो मेरे मोहतरम भाइयों, ये आखिरी जो अशरा आया है, इसको हम और आप गनीमत समझें, इसको हम और आप अल्लाह तबारक व तआला की नेमत समझें कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें और आपको इतनी बड़ी नेमत से नवाजा, अब हम और आप इसकी कद्र करें। इस रमजान मुबारक के दिनों में, खुसूसन आखिरी अशरे में, अल्लाह तबारक व तआला की ज्यादा से ज्यादा इबादत व बंदगी करके नेकियां इकट्ठा करें, अजर व सवाब इकट्ठा करें, और अपने गुनाहों की बख्शिश करवाएं, अल्लाह तबारक व तआला की कुर्बत इख्तियार करें, अल्लाह तबारक व तआला की रजामंदी और खुशनूदी तलाश करें। मेरे मोहतरम भाइयों, जहां हम और आप खुद रोजे रखें, वहीं अपने छोटे छोटे बच्चों को भी रोजा रखने की आदत डलवाएं। जैसा कि सही हदीसों में आता है कि रुबई बिन्त मुआविज बिन अफरा कहती हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में हम लोग आशूरा का रोजा रखते थे, आशूरा का रोजा हम लोग रखते थे और अपने छोटे छोटे बच्चों को भी रोजा रखवाते थे, रोजा रखने की आदत डालते थे। फिर वो कहती है कि हम लोग रोजा रखते थे, अपने छोटे छोटे बच्चों को भी रोजा रखवाते थे, और जब हमारे छोटे छोटे बच्चे खाने पीने के लिए रोते थे, मुतालबा नहीं करते हैं। तो मालूम यह हुआ कि जहां हम और आप अल्लाह तबारक व ताला के लिए रोजा रखें, इस रमजान के महीने का रोजा रखें, वहीं इस बात का भी एहतमाम हो कि अपने छोटे छोटे बच्चों को भी रोजा रखवाएं, उनको भी हम अल्लाह तबारक व ताला की इबादत बंदगी की आदत डालें। क्योंकि अगर ये छोटे छोटे बच्चे आज अपने बचपन में रोजा नहीं रखे, उनको रोजा रखने की आदत नहीं हुई, तो कल चलकर जब वो जवान होंगे तो वो रोजा नहीं रख पाएंगे, उनके लिए रोजा रखना मुश्किल होगा, दुश्वार होगा। तो जैसा कि सहाबिया कहते हैं कि हम लोग अपने छोटे बच्चों को रोजा रखने की आदत डालते थे, तो हम और आपको भी चाहिए कि अपने छोटे बच्चों को भी रोजे रखने की आदत डालें। अब माँ बाप खुद जान सकते हैं, उनको अंदाजा हो सकता है कि उनके कौन से बच्चे किस उम्र में रोजा रख सकते हैं और कौन से बच्चे रोजा रखने की ताकत नहीं रखते हैं।
मेरे मुहतरम भाइयों, ये रमजान मुबारक का महीना आया है कि हम और आप अल्लाह तबारक व तआला की किताब कुरान मजीद की तिलावत करके ज्यादा से ज्यादा नेकियां इकट्ठा कर लें, खुसूसन इस आखिरी अशरे की ताक रातों में, एतिकाफ में या इस आखिरी अशरे के दिन और रात में अल्लाह तबारक व तआला की ज्यादा से ज्यादा अल्लाह तबारक व तआला की किताब की ज्यादा से ज्यादा तिलावत करके नेकियां इकट्ठा कर लें। अगर कोई कुरान मजीद का एक हर्फ पढ़ता है तो उसको नेकी मिलती है और उस नेकी को कम से कम 10 गुना तक बढ़ाया जाता है। सुनन तिर्मिजी की रिवायत है, अब्दुल्लाह इब्न मसूद रजी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं कि मन क़रअ हर्फ़ मिन किताबिल्लाह फलहु बिही हसना वल हसनतु बिअश्र अम्सालिहा ला अकूल अलिफ लाम मीम हर्फ़ वलकिन अलिफ़ हर्फ़ वलामुन हर्फ़ वमीमुन हर्फ़। अब्दुल्लाह इब्न मसूद रजी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने कुरान मजीद का एक हर्फ पढ़ा तो उसको 10 नेकी मिलती है, उसको नेकी मिलती है और उस नेकी को 10 गुना तक बढ़ाया जाता है। फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते कि मैं ये नहीं कहता कि अलिफ लाम मीम एक हर्फ है, बल्कि अलिफ एक हर्फ है, लाम दूसरा हर्फ है और मीम ये अलग हर्फ है। तो अगर किसी ने अलिफ लाम मीम पढ़ लिया, समझो उसने कुरान मजीद के 3 हर्फ पढ़ लिया, उसको कम से कम 30 नेकियां मिल गई। मेरे मुहतरम भाइयों, हमें और आपको चाहिए कि हम कुरान मजीद पर अपना ईमान मजबूत करें, कुरान मजीद की तिलावत का एहतमाम करें, कुरान मजीद को पढ़ें, समझें और उस पर अमल करने की कोशिश करें। जो इंसान कुरान मजीद को अपना लिया, जो इंसान कुरान मजीद से मोहब्बत कर ली, जो इंसान कुरान मजीद से अपना लगाव बना लिया, जिसने कुरान मजीद को पढ़ने समझने और उस पर अमल करने की आदत डाल ली, उसकी दुनिया भी बन जाती है और आखिरत भी संवर जाती है। दुनिया में भी उसको ऊंचा मकाम और मर्तबा मिलता है, उसको रोबो दबदबा और शान शौकत हासिल होती है और आखिरत में तो उसको कामयाबी और तरक्की है ही। सही मुस्लिम की एक रिवायत आपके सामने पेश करता हूं। नाफे बिन अब्दुल हारिस कहते हैं, नाफे बिन अब्दुल हारिस को खलीफे सानी हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हों ने मक्का का वाली बनाया था, मक्का का जिम्मेदार बनाया था। एक बार का वाकया है कि नाफे बिन अब्दुल हारिस की मुलाकात उस्फान की जगह पर, उस्फान एक जगह है मक्का से थोड़ी सी दूरी पर, उस्फान की जगह पर नाफे बिन अब्दुल हारिस की मुलाकात खलीफे सानी उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह अन्हों से होती। उमर रजी अल्लाह अन्हों पूछते हैं कि तुम मक्का के वाली हो, अपने गैर हाजिरी में किसको मक्का का जिम्मेदार बनाया? नाफे बिन अब्दुल हारिस कहते हैं कि मैंने अपने गुलामों में से एक गुलाम को मक्का की जिम्मेदारी सौंप दी है। खलीफे सानी उमर रजी अल्लाह अन्हों कहते हैं कि तुमने एक गुलाम को मक्का की जिम्मेदारी सौंप दी जो कि उम्मुल कुरा है। नाफे बिन अब्दुल हारिस कहते हैं, ऐ खलीफे सानी, वो सिर्फ गुलाम नहीं है, इन्नहु कारिउन लिकिताबिल्लाह व आलिमुन बिल फराइज। वो सिर्फ गुलाम नहीं, उनके इल्म की बुनियाद पर, कुरान मजीद की किरत और अच्छी तजवीद की बुनियाद पर हमने उनको मक्का का जिम्मेदार बनाया। इन्नहु कारिउन लिकिताबिल्लाह, वो कुरान मजीद के कारी हैं, अच्छे तरीके से किरत करते हैं, अच्छे तरीके से तिलावत करते हैं, मखारिज और तजवीद का एहतमाम करते हैं, कुरान मजीद की किरत करते हैं। वह आलिमुन बिल फराइज, और फराइज के आलिम हैं, फराइज के जानकार हैं, उनके इल्म की बुनियाद पर, कुरान मजीद से लगाव और मोहब्बत और कुरान मजीद की तिलावत का एहतमाम और किरत का एहतमाम करने की बुनियाद पर हमने उनको मक्का का जिम्मेदार बनाया। उमर रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं, अमा इन नबीयकुम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कद काल इन अल्लाह यरफउ बिहाज़ल किताब अक़वामन व यज़उ बिही आखरीन। उमर रजी अल्लाह अन्हु जब ये माजरा सुनते हैं कि वो सिर्फ गुलाम ही नहीं, अब्दुर्रहमान इबन अब्जा नाम था उनका, कि जिनको नाफिया बिन अब्दुल हारिस ने मक्का का जिम्मेदार बना दिया थोड़े दिनों के लिए, वो सिर्फ गुलाम ही नहीं बल्कि कुरान मजीद के कारी हैं, फराइज के जानने वाले हैं, फराइज के आलिम हैं, तो उमर रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि तुम्हारे नबी ने सच फरमाया था कि इन अल्लाह यरफ़ु बिहाज़ल किताब अक़वामन, कि अल्लाह तबारक व तआला इस किताब के जरिए, इस कुरान मजीद के जरिए कुछ कौमों को तरक्की अता फरमाएगा, व यज़उ बिही आखरीन, तो कुछ कौमों को कुरान मजीद को छोड़ने की वजह से, कुरान मजीद पर अमल ना करने की वजह से, कुरान मजीद की तिलावत को छोड़ देने की वजह से कुछ कौमों को अल्लाह तबारक व तआला ज़लील रुस्वा और पस्त कर देगा। तो मेरे मुहतरम भाइयों, मालूम ये हुआ कि कुरान मजीद ये हमारी तरक्की का राज है, दुनिया के अंदर भी तरक्की और आखिरत में भी तरक्की। तो कुरान मजीद की तिलावत का एहतमाम करें,
कुरान मजीद और रमज़ान का एक खुसूसी ताल्लुक है, क्योंकि हम मुराद सभी जानते हैं कि कुरान मजीद इसी रमज़ान के महीने में शब कद्र में नाजिल हुआ था और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान मजीद की तिलावत का अहतमाम करते थे। जब रमज़ान का महीना आता था तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिब्रील अलैहिस्सलाम के साथ कुरान मजीद का मुराजा और दौर करते थे। तो हमें भी चाहिए कि इस रमज़ान में अल्लाह तबारक व तआला की किताब कुरान मजीद की तिलावत करके उसके मानी और मफाहिम को समझकर उसको पढ़ने की कोशिश करें, अजर व सवाब इकट्ठा करने की कोशिश करें, कुरान मजीद को पढ़ें, समझें और उस पर अमल करें। मेरे मुहतरम भाइयों, रमज़ान मुबारक के अंदर जहाँ हम रोज़े रखते हैं, वहीं रोज़े का जो मकसद है वो हमारी नज़रों के सामने रहे कि रोज़ा रखने का जो मकसद अल्लाह तबारक व तआला ने बयान किया है, क्या वो मकसद हासिल हो रहा है कि नहीं। अल्लाह तबारक व तआला ने रोज़े के मकसद को बयान करते हुए फरमाया है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून, कि ऐ वो लोगो जो लोग ईमान लाए हो, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए हैं जैसा कि तुमसे पहले के लोगों पर रोज़े फ़र्ज थे, लअल्लकुम तत्तक़ून, ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ, ताकि तुम परहेजगार बन जाओ, ताकि तुम्हारे दिलों में तक़वा आ जाए। तो रमज़ान के रोज़े का क्या मकसद है? रोज़ों का मकसद है तक़वा हासिल हो जाए, अल्लाह का डर और खौफ आ जाए, तक़वा ऐसा आपके दिलों में आ जाए कि आप अल्लाह के अज़ाब से, अल्लाह की सज़ाओं से, अल्लाह की पकड़ से, अल्लाह की नाफरमानी से डरें, अल्लाह तबारक व तआला की इताअत करें, अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म को बजा लाएं, अल्लाह की इबादत और बंदगी करें। तो मेरे मुहतरम भाइयों, जहाँ रमज़ान के रोज़े हम रखें, वो ये याद रखें कि रमज़ान के रोज़े का मकसद है तक़वा। इसी तकवा की प्रैक्टिस कराने के लिए अल्लाह तबारक व तआला कुछ टाइम के लिए दिन में अल्लाह तबारक व तआला खाने पीने से रोक देता है, जायज़ और हलाल चीज़ों से रोक देता है, ताकि अल्लाह के बंदे हलाल चीज़ों से अल्लाह की इताअत और फरमाबरदारी के लिए जो रुक जाते हैं, तो अल्लाह की नाफरमानी से बचने के लिए गुनाहों से भी दूर हो जाएं। जब उनके अंदर हलाल चीज़ों से रुकने की आदत हो जाएगी तो गुनाहों से और हराम चीज़ों से बचने की भी आदत आ जाएगी। तो मेरे मुहतरम भाइयों, जहां हम हलाल चीज़ों से रमज़ान के अंदर रुक जाते हैं, तो रमज़ान में और रमज़ान के बाद भी हम गुनाहों से भी बचें, अल्लाह की नाफरमानी से भी बचें, तमाम तरह की बुराइयों से बचें, ताकि हमारे अंदर तकवा बरकरार रहे। लेकिन लोग ऐसा करते हैं कि जब तक रोज़े रखते हैं तब तक तो गाली नहीं देंगे, तब तक तो बुरी बात नहीं बोलेंगे, तब तक तो गुनाह का काम नहीं करेंगे, लेकिन जैसे ही इफ्तार किए फिर वो दोबारा जो है बुराइयाँ, गुनाह, अल्लाह की नाफरमानी और ये तमाम चीज़ें जो शुरू हो जाती हैं, ये इससे मकसद हासिल नहीं होगा, इससे तकवा आपको नहीं आएगा। तकवा उसी वक्त हासिल होगा जिस तरह आप रमज़ान के रोज़ों को रखते हुए दिन में जिस तरह आप हराम कामों से बचते हैं, इफ्तार के बाद भी हराम कामों से बचें, जिस तरह आप रमज़ान के महीने में हराम कामों से दूर रहते हैं, अल्लाह की नाफरमानी से दूर रहते हैं, गुनाहों से दूर रहते हैं, उसी तरह रमज़ान के बाद बकिया 11 महीनों में भी अल्लाह की नाफरमानी से दूर रहें, गुनाहों से दूर रहें, बुराइयों से दूर रहें, तब तकवा आएगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, सही बुखारी उसे मुस्लिम की रिवायत है, मन लम यदा कौल अज़्ज़ूर वल अमल बिही फलैस लिल्लाहि हाजतुन फी अन यदा ताआमहु व शराबहु, कि जो इंसान झूठ बोलना ना छोड़े, बुरी बातों पर अमल करना ना छोड़े, झूठ बातों पर अमल करना ना छोड़े, तो ऐसे इंसान को कोई जरूरत नहीं कि ऐसा इंसान ये भूखा और प्यासा रहे, अपने खाने और पीने को छोड़े। यानी जब इंसान रोज़ा रखता है अल्लाह तबारक व तआला के लिए, जब हलाल चीज़ों से रुक गया अल्लाह की इताअत और फरमाबरदारी के लिए, तो गुनाह के काम को भी उसको छोड़ देना चाहिए, अल्लाह की नाफरमानियाँ भी उसको छोड़ देनी चाहिए। और बहुत से रोज़ादार ऐसे हैं कि जिनके हिस्से में सिर्फ भूख और प्यास आती है, जैसा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, रुब साइमिन लैसा लहू मिन सियामिही इल्ला अल-जू व रुब काइमिन लैसा लहू मिन क़ियामिही इल्ला अस-सहर, कि बहुत से रोज़ादार ऐसे हैं कि उनके हिस्से में क्या आता है, सिर्फ भूखा रहना, और बहुत से क़याम करने वाले, रात को जागने वाले, उनके हिस्से में क्या आता है, सिर्फ जागना, क्योंकि उन्होंने अल्लाह के हुक्म की तामील नहीं की, उन्होंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की इत्तेबा नहीं की। तो हम और आप जहाँ रमज़ान के रोज़े रखें, वहीं ये मकसद हमारी आंखों के सामने रहे कि रोज़े का मकसद है तकवा इख्तियार करना। रमज़ान के दिनों में जहाँ हम गुनाह कामों से बचते हैं, दूसरे दिनों में भी गुनाहों से बचने की कोशिश करें। अब आखिर में दुआ कि अल्लाह तबारक व तआला
हम तमाम मुसलमानों को नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए। व आखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बारकल्लाहु ली व लकुम फिल कुरान अज़ीम व नफ़अनी व इय्याकुम बिल आयातिल ज़िक्रिल हकीम इन्नहु तआला जवादुन करीम व रहीम। إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى صلواتكم وهو أكبر